दुनिया सबसे बकवास कारीगर। अभी इन कारीगरों को देखो, इनकी बकवासी क्या होने वाली है। ये देखिए, पहले ये ऐसे बकवासी कैसे क्या करते हैं, फिर उसके बाद ये मशीन से ड्रिल करके इसमें छेद कर देते हैं, फिर उसके बाद इसको जाम करने की कोशिश करते हैं। उसके बाद ये देखिए आखिरी में क्या बना के ये लोग तैयार करने वाले हैं। क्या ये लोग तो कहीं से नाप जोक कर रहे हैं। उसके बाद आगे देखिए क्या होने वाला है। क्या भाई, ये तो पटरे उठा के इसको एक दूसरे को जोड़ रहे हैं। फिर आखिरी में देखिए अभी क्या ये बना के तैयार करने वाले हैं। वैसे आप लोग इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हो, कमेंट में ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक कर देना। भाई ये देखो, इसका फाइनल प्रोडक्ट ये लोग क्या बनाने वाले हैं। अभी देखिए ये क्या भाई, इन्होंने घर बना दिया है। इसके घर के लिए लाइक तो ज़रूर कर दो।